केला में अगर लकड़ी पाया जाता तो मरा हुआ मुर्दा जिंदा हो जाता, इतना ताकत है केला में। एक केला के पेड़ को बीच से इस तरह से काट लीजिए और उसके अंदर का कुछ पल्प यानी गुद्दा इस तरीके से निकाल लीजिए। निकालने के बाद उसमें डाल दीजिए थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा मेथी दाना डालकर उसको 24 घंटे के लिए केले के पत्ते से ढककर उसे छोड़ देना और अगली सुबह देखेंगे तो उसमें खूब सारा पानी जमा हो जाता है। अगर आप इस केले के तने का पानी को सुबह सुबह छान कर पीते हैं तो आपको कभी भी किडनी स्टोन नहीं होगी, कभी भी पथरी नहीं होगी। अगर किसी को किडनी स्टोन और पथरी हुई है तो ये केले के तने का पानी पिला दो, किडनी स्टोन और पथरी जड़ से खत्म हो जाएगी। ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। ये वीडियो सभी के पास शेयर जरूर कर देना, शायद किसी का भला हो जाए बिना पैसा खर्च किए।